उधर से बाबू आप सबके देवे की कोशिश कैले हमने कवि जी बोले भैया तीसरा पे दर्दी जी आप जज्बा अभी के समय में देखते जेकर जोड़ी मिलता जुलता है बाबू सोना जी सीतामढ़ी से हृदय राय जी राजीव राय जी सोनू जी पिंटू प्रेमी जी आई आप सब एक गाना तो सुनी तू रुआ करे तेरे घूम के तक बे का फिर दुनिया किसान बोले चेहरा पे का बोले का बोलबो अरे मिया हमर सब छेनिया तू ले छेने चुर ले बात तो दोस्त का हरी हम गई रही सब खोटे चुप तोरा कही दिन रुपए हम देली कि जाके अलुआ परवल किन ले बाकी तू तो मरबे ना तो आदत सुनबे तो बिगड़ल है माई कल रे तबे न गले में हम सब खोटे तू ही बोला था तो माइयों के आदत है हो गया हमरा माई को मत जा हमरे लगे रहा अच्छा ही बता का ये तोरा दागी कहां से लगा रे घूम तनी कौन से लगल बड़ा बेटा भूल के बताई देखी ऐसा बात नहीं थे डांस से थोड़ा सा कल पूछा जाइए ना भैया इसे बताइए भैया हमारे को अरे कैसे भैया आप देखिए कितने बड़े लोग सोनू जी सब इधर भी है इधर भी है इधर भी है इधर तो नहीं है हम लोग इधर बुलाएंगे सब खोटे गए नहीं बाबा जी के खेती जमीन पता न रहे बाबू साहब देखे लेते आगे देखते क्या बात है माँ ये चलो सोनू सोनू आ गया चमरा में छोड़ अरे बाप रे तो बोले ठीक बा बाकी बतौले काहे ना का कहीं तारे से रात रही वही से ना बतेगी एक दिन छोड़ने तो तू ई हाल पहले चोरी भाई ले रहले हमसे न कहले रहले कोई से भाई कहवा कोई से एकदम भैया मिलन हाल वाली बस उनको भी कचरा चला जाएगा अरे चाकर सीना वाले तो सोना जी बारे उनालू रहले ना ना उना बोलो अखियाली आइल करे लस्सी आइल कैसे बढ़ानी फाट
कहना नहीं पड़ेगा गोले गोले रखेंगे गोले हाँ सबरे दिखा था कुत्ता के हम चटनी सबरे दिखावे तो तहार कसम जानू हम तहार नहीं। अच्छा तू प्रॉमिस कर इधर भी काम है बा ये नानू बोलते